आज की क्लास का हमारा टॉपिक है हमें कफ एंड कोल्ड कहाँ से होता है, गाल ब्लैडर की प्रॉब्लम हमें कहाँ से आती है, सेक्सुअल की प्रॉब्लम हमें कहाँ से आती है, घुटनों की प्रॉब्लम हमें कहाँ से आती है। आवाज़ क्लियर आ रही है सभी को मेरी? आवाज़ क्लियर आ रही है? ठीक है। किन के घर में किचन में मंदिर बना हुआ है? आप में से कौन है जिनके घर किचन में मंदिर बना हुआ है? किसी के नहीं बना हुआ? मेरे घर किचन में बना है सर। एहन कर बात कर रहा हूँ यवतमाल से। क्या सर? मेरे किचन में मंदिर बना है। किचन में? आप कहाँ से हो सर? यवतमाल से। रतनाम से? ठीक है। तो यवतमाल। ठीक है, तो ये सर किस जोन में बना रखा है वैसे? मिलिन सर किस जोन में बना रखा है? ईशान कोण में। ईशान कोण में। दिमाग में गर्मी कितनी रहती है आपकी? बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा। चलो आज जो हमारा टॉपिक रिलेटेड है ना, वो इसी बात को लेकर ही है। और किसी के मंदिर बना हो किचन में, जिनके और मंदिर बना हो, कोई लोग बना लेते हैं। चलो नमस्कार सर। नमस्कार। मैं फेस दिखा। सिस्टर के घर बना है। ठीक, वो किस जोन में आ रहा है? सर वो एक्चुअली मेरे को जोन का ध्यान नहीं है, बट उसने किचन में एक स्लैब के ऊपर ऐसे मतलब एक साइड पे जैसे खाना बनाती है, इस साइड सिंक है और उसके अपोजिट साइड में उसने मंदिर बनाया। वैसे किचन में मंदिर नहीं बनाना चाहिए, ठीक है जी। सेक्सुअल की प्रॉब्लम जिनकी किचन साउथ ईस्ट में बनी होती है, लेडीज़ को प्रॉब्लम रहेंगी। आपको इस बात का लॉजिक भी बतलाऊंगा वो कैसे है। साउथ ईस्ट में जिनकी किचन बनी हुई है वो लेडीज़ को अट्रैक्ट करती है, और जो नॉर्थ ईस्ट दिशा होती है वह पुरुषों को गमन करती है। नॉर्थ ईस्ट के बिल्कुल सामने हमारा साउथ ईस्ट आता है। तो पुरुषों को क्या करती है? अट्रैक्ट करती है, गमन करती है। अट्रैक्ट। और उसके पहले क्या बोले सर? एक फोन आ गया था सुबह। साउथ ईस्ट लेडीज़ के लिए, लेडीज़ को अट्रैक्ट करती है, ठीक है। अगर वो हैं दैत्यों के गुरु शुक्राचार्य, जो गुरु हैं वो गुरुओं के गुरु हैं, नॉर्थ ईस्ट का ग्रह गुरु है। लेडीज़ को प्रॉब्लम साउथ ईस्ट से आएंगी, आदमी को प्रॉब्लम नॉर्थ ईस्ट से आएंगी। चाहे किचन उधर चली जाए, चाहे मंदिर उधर चली जाए, ये दोनों को प्रॉब्लम करेंगी। सेक्सुअल प्रॉब्लम यहीं से आएंगी। साउथ ईस्ट में अगर किचन बनी है आपकी तो, और ऊपर से आपने मंदिर बना रखा है, तो आपको ये प्रॉब्लम आएंगी आदमी को। मिलिन सर, आप अपना नॉर्थ ईस्ट दिशा से किचन में से मंदिर ज़रूर हटाएं। या तो अकेली किचन बना रहने दें, जब मंदिर को उठा दें। इससे सेक्स से प्रॉब्लम आ जाती है कहीं ना कहीं।
हाँ जी। किसी को नहीं समझ आया वो पूछ सकता है। तो उसे दूसरी जगह रखना चाहिए क्या सर? हाँ, इसको चेंज कर दो आप। पर सर साउथ ईस्ट में तो किचन अच्छी होती है आप बोलते हो। तो मैडम साउथ वहाँ पर अगर मंदिर बन जाता है, अच्छा मंदिर भी नहीं होनी। हाँ साउथ ईस्ट में बताया तो था मैंने, वो शुक्रों के गुरु हैं और वो गुरुओं के गुरु हैं, और गुरु मंदिर वहाँ पर चला गया तो दिक्कत क्रिएट करेगा। ओके। सर मंदिर मतलब वहाँ पे पूजा घर बनाया है तो मंदिर पूरा ही हटाना पड़ेगा उसे? सर अगर किचन बनी है फिर वो किचन तो दिक्कत, अगर अकेला मंदिर बना फिर तो बढ़िया है। किचन है लेकिन वो दरवाजा है तो वहाँ पे कांच का अगर पार्टीशन किया तो चलता है? नो सर, अगर अगर आपकी किचन ईस्ट में की है, क्या पता कि किचन आपकी ईएनई में आ रही हो। ओके। ठीक है ना, आप मेरे को पिक्चर भेज देना, मैं देख लूँ। यहाँ तक नहीं समझ आया तो देखो, किसी को नहीं समझ आया तो बतलाओ। तभी कहते हैं ना भी किचन में मंदिर मत बनाओ। और ये सेक्सुअल की प्रॉब्लम के लिए है। और आगे आगे हमारा कफ एंड कोल्ड। वेस्ट साउथ वेस्ट में किन की किचन बनी हुई है? क्या मैम? नॉर्थ ईस्ट का दोबारा से बता दो, समझ नहीं आया। क्या नहीं समझ आया मैम? कि वहाँ पे मंदिर ठीक है लेकिन किचन के साथ मंदिर ठीक नहीं है, यही बोला आपने? बिल्कुल। और अगर जेंट्स वाली प्रॉब्लम क्या बताई वो नहीं समझ आया। साउथ ईस्ट में अगर आपका मंदिर बना हुआ है किचन के बीच में तो सेक्सुअल प्रॉब्लम आएंगी, बस आप यही लिख लो बस टॉपिक। ठीक, साउथ ईस्ट। हाँ, साउथ ईस्ट किचन की दिशा है। अगर वहाँ पर आपने बीच में मंदिर भी बना दिया है किचन में तो आपको ये प्रॉब्लम आएंगी। कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम हमें कहाँ से आती है? अगर वेस्ट दिशा में, ललित कुमार म्यूट कर लो आप अपने आप को। जिसका जो क्वेश्चन है वो मुझसे पूछ ले, कोई बात नहीं। अगर जिनकी किचन वेस्ट में, वेस्ट साउथ वेस्ट में और साउथ वेस्ट में है, किनकी है? सर सुरभि कहाँ से मैम? पनवेल। और किसी की इन तीनों जोन में किचन हो तो आपको कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम रहती है? जस्ट अभी बारिश की वजह से है सर, लेकिन कफ कम नहीं हुआ है। सर्दी कम हो गई, कफ का प्रॉब्लम है। ओके। लेकिन भाई तो है, भैया को है मेरे। अगर इन तीनों जोन में किचन होती है ना तो आपको कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम रहेंगी। सर कौन से जोन? साउथ वेस्ट, वेस्ट साउथ वेस्ट और वेस्ट। वरना मैडम आप इतने पुराने स्टूडेंट हो, आपको तो मैंने पहले बतलाया हुआ है। कोरोना भी यहीं से आता है। अगर किसी को कोरोना की प्रॉब्लम आ जाए ना किसी के घर में, तो आप उनके घर में जाकर इन तीनों को ट्रीट करोगे। सुरभि मैडम म्यूट कर लो। बीपी की प्रॉब्लम किनको है? सर मुझे वेस्ट में किचन होने से बीपी की प्रॉब्लम भी आती है।
बट सर हमारी किचन वेस्ट में तो नहीं है। वेस्ट में कुछ तो होगा, आग जनी चीज़ कुछ भी पड़ी होगी। हाँ जी। क्या है? सर फ्रिज है। हम्म, तो कफ एंड कोल्ड वही ठंडी और सर्दी वहीं से भी आएंगे ना। अगर जिनके वेस्ट में एसी भी लगा है ना, उनको भी कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम आती है। अच्छा। वेस्ट में एसी नहीं लगाना चाहिए। सभी को समझ आ गया यहाँ तक? किसी को नहीं समझ आया तो बोलिए। सभी को समझ आ गया? सर कोरोना वाला बता दीजिए। क्या सर? सर कोरोना वाली जो आप बता रहे थे वो आप एक बार और बताइए। सर आप कहाँ से? सर पहली बार देखा है मैंने आपको आज। नहीं सर मैं काफ़ी टाइम से हूँ आपके साथ। छुपे रुस्तम, वहाँ दिखाई नहीं दिया कभी, पहली बार देखा है। हाँ सर बिल्कुल सर, ये बात मान लूँगा सर। तो कहाँ से वैसे आप? सर मैं बरेली से हूँ। बरेली से? क्या है वो जिसका गाना बहुत मशहूर है, सुरमा गिरा रे बरेली के बाजार में, ऐसा कि झुमका गिरा? झुमका भी गिरा है सर। जी सर जी। चलो लिख लो। अगर वेस्ट में एसी भी लगा हो ना, कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम भी आती है। अगर साउथ वेस्ट और साउथ वेस्ट और वेस्ट में किचन होती है तो आपको ये प्रॉब्लम रहेंगी। ये किसी तरह का कोई भी प्रॉब्लम होगी, ये आपको प्रॉब्लम रहेंगी। कोरोना की प्रॉब्लम भी हमें यहीं से आएंगी। तो सर किचन तो है हमारे यहाँ, लेकिन क्या उसके लिए कोई ट्रीटमेंट किया जा सकता है? किचन हटा नहीं सकते हैं सर यहाँ सर किचन मैं कभी हटाता ही नहीं, किसी को बोलने के लिए कुछ नहीं हटाता। स्वर्णा मैडम जी बतलाओ इनको क्या करना है जी? ये मुंबई से हैं, स्वर्णा मैडम बतलाओ। अगर इनकी वेस्ट और वेस्ट में किचन है तो आप क्या करेंगे? तो वाइट कलर की टेप लगाएंगे। वो कैसे? येलो कलर का? अच्छा येलो कलर का। अच्छा येलो टेप या वो जो कलर करते हैं वो बार बार निकल जाता है, तो बार बार करते रहे उसको। मैडम आप एक भी क्लास लगा लो ना 5 एलिमेंट्स थ्योरी की, आपको समझ आ जाएगी। नहीं पेंट कर दो, पेंट कर दो। पेंट करने के बाद भी निकल जाता है, वही बता रही हूँ मैं। तो टाइल ले आओ, एक टाइल ले लो। हाँ टाइल ले लो। हाँ जी मैडम, स्वर्णा बोली स्वर्णा मैडम बोलिए इनको। सर येलो शीट भी बिछा सकते हैं। येलो कलर का पत्थर वहाँ पे रखना पड़ेगा चूल्हे के नीचे। सर हमें येलो कलर का पेंट करवा रखा है पूरे किचन में। नो सर, स्लैब का कलर, स्लैब को देखो। मैं स्लैब का कलर ब्लैक है सर। तो वही प्रॉब्लम आ गया ना सर, आपने उसको जोन कर दिया येलो। आपने मेन चीज़ को देखा नहीं, यहाँ से अग्नि नीचे से निकलेगी। आपने केवल स्लैब का कलर येलो करना है बस। अच्छा, स्लैब के नीचे से ब्लैक के नीचे हमने येलो कलर कर दिया था। हाँ, येलो कलर कर दो, येलो टाइल लगा दो, येलो टेप लगा दो, कुछ भी कर दो। ओके, तो ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएंगी आपकी। आगे बढ़े। कुछ यहाँ तक नहीं समझाया किसी को बतलाइए। यहाँ तक किसी को नहीं समझ आया तो बोलिए। गाल ब्लैडर की प्रॉब्लम हमें कहाँ से आती है? हाँ जी स्वर्णा मैडम, मैंने लिखाया हुआ है मेडिकल एस्ट्रोलॉजी में। हाँ लिखाया था। साउथ ईस्ट। वो कैसे आती है? साउथ ईस्ट में भी आती है। इसमें साउथ ईस्ट। हाँ, ईस्ट साउथ ईस्ट। अगर आपकी किचन ईस्ट साउथ ईस्ट में है ना, तो आपको गाल ब्लैडर की प्रॉब्लम आती है। अगर यहाँ पर किसी भी तरह का किचन में भी आना बैलेंस हो गया ना, आपका वाटर इधर चला गया उधर चला गया, तब भी आएंगी। वाटर फिल्टर लगा हो तब भी आपको गाल ब्लैडर की प्रॉब्लम आएंगी। किडनी की प्रॉब्लम भी आ सकती है। सर मैं कुछ कहना चाहता हूँ। बोलिए।
सर मेरी वाइफ को गॉलब्लैडर का स्टोन हुआ, हम 4 जने रहते हैं घर पे, किचन ईस्ट साउथ में है। मेरी वाइफ को गॉलब्लैडर और सर्जरी, उसको 3 निकले, सब पंचायत में बड़े बड़े डॉक्टर ने कहा नहीं डालते, तो इनको अगर फटते कैंसर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, केबल क्यों टाइट, बहुत बड़ी मतलब बहुत बड़े बड़े कंजर थे सर। सर वहाँ पर क्या था किचन में, कुछ क्या इनबैलेंस था? सर वाटर फिल्टर है वहाँ पे। हाँ उसको चेंज करो आप अच्छा ऑपरेशन करवा लिया है। तो सर फिर भी उसको अब जब पता लग गया तो उसको फिर भी चेंज करा दो। आप कहाँ से सर वैसे? सर मैं दिल्ली से राजेश। ओके पहली बार आए हो आज? नहीं सर, सर मैंने आपको कल ऐसे ही भेजे थे परसों। कल परसों? हाँ वो नक्शा ही भेजा घर का। ओके तो ओके ठीक है। तो आपने वो नहीं किया, क्या नाम, बेडरूम नहीं बना कर भेजी, यहाँ पर हमारा बेड लगा, वो चीज़ आपने नहीं भेजी? सर भेजिए वो मैंने आपको। मैं देख लेता हूँ सर, मैं देख लेता हूँ। हाँ मैं कल क्लास के बाद बात करूँगा। क्योंकि ये देखो नक्शा मैंने आपका निकाल कर रखा हुआ है। मैंने कहा वो तो सर आपने बना कर नहीं भेजा। ये देखो यही है ना? हाँ जी सर यही। हमने काम तो करना है, मैंने कहा बेड बोर्ड तो बने नहीं है। ठीक है, बेड वाली भेजिए मैंने। वो मैंने देखा नहीं, वो देख लेता हूँ आज। ठीक है ना सर, हमें तो ऐसा है काम तो करना ही है। ठीक है ना सर किचन तो उठा नहीं सकते वहाँ से, तो वाटर फिल्टर उठा सकते हैं वहाँ से। हाँ सर वाटर फिल्टर को जगह चेंज करो, उसको साउथ ईस्ट में ले जाओ। साउथ ईस्ट? हाँ सर वहाँ जगह ही नहीं है। वेस्ट में ले जाओ, नॉर्थ में ले जाओ। सर नॉर्थ ईस्ट में ले सकता हूँ, नॉर्थ ईस्ट में। नो सर, नहीं साउथ ईस्ट में ले जाओ। साउथ ईस्ट में देखते हैं सर। चलो मैं बतला देता हूँ, बाद में बतला देता हूँ आपको। तो और किसी का कोई क्वेश्चन आया तो बोलिए इसके रिगार्डिंग। समझ आया सभी को? समझ आ गया सभी को? सर ये किचन यहाँ हो तो किडनी की या गॉल ब्लैडर की प्रॉब्लम आती है। मेरी वाइफ को भी हुआ था, ये मेरे को तब पता लगा। मैंने भी साउथ ईस्ट में किचन बनाई थी, तब मेरे को पता लगा। हाँ जी सर वाटर फिल्टर ईस्ट में भी लेके जा सकते हैं, क्योंकि वो किचन के एरिया में थोड़ा सा आ रहा है ईस्ट का पार्ट, मान लो। ले जाओ। अगर साउथ ईस्ट को मेरे भी ना, साउथ ईस्ट में मैंने भी ईस्ट साउथ ईस्ट में किचन लगाया था, किचन वो वाटर फिल्टर लगाया था। मेरी आदत है कि मैं जाकर अपना चेकअप करवाता रहता हूँ डॉक्टर के पास। वो किडनी में थोड़ा सा प्रॉब्लम आने लग पड़ा, तो मैंने क्या किया, मैंने वहाँ पर सारा देखा घर में जाकर वो क्या है। मैंने वाटर फिल्टर जब भी जाकर मैंने उसको ना साउथ ईस्ट में लगा दिया। पिछले साल की बात है। तो मैंने फिर जाकर अपना वो चेकअप करवाया, तो मेरे को पता लगा कि मेरे को वाटर फिल्टर की प्रॉब्लम थी, तो मैंने चेंज कर लिया। वाटर फिल्टर शुक्र का है, मैं बताता हूँ वो कैसे। जब वो अपने प्योरीफाई करता है, अपने जब हमको पानी साफ निकाल कर देता है, हमारी किडनी का भी यही काम है ना, हमारा गंदा पानी नीचे निकाल कर वो देता है। वो फंक्शनिंग तो ऐसे ही काम करती है। तो मान के चलो, फिर मेरे माइंड में ये चीज़ें बनी, पानी शुक्र का है, ठंडा पानी साफ़ पानी पीना शुक्र का है, गंदा पानी पीना राहु का और केतु का है। तो फिर मैंने रखा शुक्र साफ़ चीज़ों का है, तो इसीलिए फिर मैंने वैसे इसको ट्रीट किया, बनाया। ये मेरे ने अपना बनाया। और आगे मैंने आपको 3 जोन के बारे में बतला दिया। अब चौथा हमारा टॉपिक था, पहले हमारा कफ एंड कोल्ड हो गया, सेक्सुअल प्रॉब्लम भी हो गई, गाल ब्लैडर की प्रॉब्लम भी क्लियर हो गई। अब हमारा आ गया घुटनों की प्रॉब्लम। सर हाँ जी, ईस्ट साउथ ईस्ट में अगर सिंक हो तो सिंक- वहाँ पे तो टैप आ जाता है, नल आ जाता है। मैडम बढ़िया है। वो पानी ठहरता तो नहीं है ना, हमारी को फंक्शनिंग तो नहीं ना कर रहा। अच्छा आपने कप बर्तन धोए और रख दिए,
और बर्तन जो धुले हुए बर्तन होते हैं वो शुक्र के होते हैं, जो मैले बर्तन होते हैं वो केतु के हो जाएंगे। तो स्टोर पानी नहीं चाहिए वहाँ पर पानी स्टोर नहीं चाहिए। फ़िल्टर तो वैसे खास कर लोग तो ESC में फ़िल्टर लगवा देते हैं, ऐसा है, तो मैं रिकमेंडेड नहीं करता आप सभी को फ़िल्टर लगाने के लिए। तो जूठे बर्तन केतु के होते हैं या राहु के होते हैं? राहु के भी होते हैं, केतु के भी होते हैं, दोनों के लिख सकते हो, दोनों का काम एक चीज़ है। और आगे आ गया हमारे घुटनों का दर्द। घुटनों का दर्द किन किन को है? सर मुझे तो कभी कभी होता है सर, मुझे बहुत ज्यादा हो रहा है। चंद्रलेखा मैडम जी, आपने बोला घुटनों का दर्द। हाँ जी सर मेरे को भी होता है कभी कभी। आप देखो साउथ ईस्ट में क्या है, तो मेरे साउथ ईस्ट में तो बेडरूम है मेरा। और अभी मैं आप सभी को एक पिक्चर भेज रहा हूँ, स्क्रीन के ऊपर एक पिक्चर आएगी, आप देखो। ये टॉपिक थोड़ा सा लंबा चले जाना है। यहाँ दे बच्चे हो इस picture। सभी को स्क्रीन पर पिक्चर दिख रही है? जी सर, देख रही है। ये देखो, जहाँ पर अनिल देवता लिखा हुआ है, देखो नीचे राइट, ये वास्तु पुरुष ना औंधे मुंह लेटा हुआ है, उल्टा लेटा हुआ है ज़मीन के ऊपर। जी अनिल देवता लिखा हुआ है। हाँ, यहाँ पर ये साउथ ईस्ट के देवता हैं। अगर यहाँ पर किसी भी तरह का कुछ इनबैलेंस हुआ तो बॉडी के, अगर यहाँ पर वज़न भी हुआ, किसी भी तरह का वज़न हुआ, भारी भारी अलमारियाँ पड़ी हुई, भारी भारी बर्तन पड़े हुए, यहाँ पर कुछ भी हुआ तो आपको राइट पैर, राइट घुटने पर दिक्कत देगा। यहाँ पर ये देखो अनिल देवता, साउथ ईस्ट में देखो ना मैडम, साउथ ईस्ट में देखो, लेडीज़ को प्रॉब्लम यहाँ से आएंगी। किसके साउथ ईस्ट में भारी भारी स्टोरेज बनी हुई हैं? किनके यहाँ साउथ ईस्ट में भारी भारी सामान पड़ा है? चंद्रलेखा मैडम, आपके बड़ा है ना? यस सर मेरे पड़ा है। आपको लग गया समझ? मैंने उस दिन आपको क्या कहा था, मैडम इसको उठाइए। हाँ जी बिल्कुल। हम्म। आपको कभी मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है सर। मुझे खुशी है कि आप क्लास जो है सभी दिल से लगा रहे हो। मुझे 500 लोगों की ज़रूरत नहीं है, मेरे को 5 लोगों की ज़रूरत है, वो मेरे लिए बढ़िया है। सर बेड भी भारी सामान में आएगा? बिल्कुल आएगा जी। अगर साउथ ईस्ट में बेडरूम हो तो मिसकैरेज के चांस ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
सभी को समझ लग गया। साउथ ईस्ट में कुछ अलमीरा पड़ी हो, कुछ भारी सामान पड़ा हो, तो आपको ये प्रॉब्लम रहेंगी। लेडीज़ को प्रॉब्लम रहेंगी ज़्यादा, घुटनों की। मैडम सुरभि मैडम, घुटनों की। हेलो सर, गुड मॉर्निंग। वेरी गुड मॉर्निंग। सर मुझे भी घुटने का प्रॉब्लम है, लेकिन साउथ ईस्ट में कुछ भारी चीज़ नहीं है। आपको सर मैं लेडीज़ का बोला है, अभी आपको जेंट्स का भी बताता हूँ। ओके ओके सर। लेडीज़ को यहाँ से प्रॉब्लम आती है घुटनों की, और जेंट्स को प्रॉब्लम नॉर्थ वेस्ट से आती हैं। अब बतलाओ सर, नॉर्थ वेस्ट में क्या है? अरे सर कहाँ पे? रोग देवता लिखे नॉर्थ वेस्ट में, उसके अपोजिट, साउथ ईस्ट के अपोजिट नॉर्थ वेस्ट। हाँ सर, नॉर्थ ईस्ट में है भारी चीज़, सब भारी चीज़ें है पूरा नॉर्थ में। क्या पड़ा है? अलमारी है और शोकेस का पीस। क्या? शोकेस जहाँ पे मतलब टीवी रखते हैं वो, और किचन में अलमारी है। आपके सामने मतलब नॉर्थ। आपके शोल्डर में भी प्रॉब्लम है, यहाँ पर भी प्रॉब्लम है। हाँ सर। हाँ, तो फिर आपको मेरे को कैसे पता लगा? हाँ सर। आपके वहाँ से भारीपन थोड़ा सा हल्का करो। भारीपन हमेशा साउथ वेस्ट में ले जाओ, तो बढ़िया आपको रिलीफ मिल जाएंगी। ओके सर, लेकिन कैसा हेलो, वन रूम किचन होने की वजह से वैसे साउथ ईस्ट में भारी किया है अपना साउथ, लेकिन फिर भी कोई चीज़ें ऐसी जो हम लोग रख नहीं पाते वहाँ, और इसकी वजह से नॉर्थ में उसको ले जाना पड़ता है। सर ऐसा है, आप मेरी एक मिनट चेहरा दिखाइए आप। सर 2 मिनट तब तक आप बात कीजिए। आप कहाँ से हो? मैं थाना से हूँ सर। थाने से? अच्छा सर, ऐसा क्या है, कभी मैंने 1-2 घर एनालाइज किए, उन्होंने डॉक्टरों को दिखा कर अपने सारा पैसा ख़त्म कर लिया। हाँ। कभी मसाज कराने के लिए जाते हैं, कभी कहाँ पर जाते हैं। मैं उनके घर में जाकर देखा, एक उन्होंने ना कोई वास्तु वाला उनके घर में, मैं नॉर्थ वेस्ट में पूछा सर क्या है, उनको बोला कुछ नहीं, डॉक्टर को समझ नहीं आया। तो मैं उनके घर में देखा, एक बहुत बड़ा गमला रखा हुआ था, किसी वास्तुशास्त्र ने बोला कि उसमें चावल भर कर रख दो। तो वो सारा उसकी आधी कमाई बीवी के घुटने बदलाने में लग गए। मानोगे आप? तो अगर आपको प्रॉब्लम है ना, तो कुछ देर के लिए उसको हटा दो। ओके सर, ओके सर। ठीक है ना? आजकल तो बहुत बढ़िया चीज़ें बनी हुई हैं, तो स्टैंड बना दो, स्टैंड के ऊपर रख दो। तो जो वास्तु की जो एनर्जी है ना पुरुष की, वो ज़मीन से नीचे निकलती है। तो कोशिश करो कि नीचे जो है, जो थोड़ा थोड़ा गैप करके रख लिया करो, तो बढ़िया है। ओके सर, थैंक यू सर। हाँ सर, जैसे आप बता रहे हो कि जैसे गैप करके रखना चाहिए, तो गैप के लिए जो मान लो अगर कोई हैवी सामान हो, मान लो, तो उसके लाइक जैसे बेड ही रखा हुआ है, अब हमें बेड में मैडम झाड़ू तो नीचे लगता है ना? जी बिल्कुल। जमीन की एनर्जी का फ्लो तो निकल रहा है ना नीचे से? हाँ जी। बस फिर हाँ, आप उसको देखो। मेरी एक प्रॉब्लम है, मेरे राइट पाँव के घुटने में 5 महीने पहले प्रॉब्लम हुई थी, जो अभी तक सॉल्व नहीं हुई। आप अपने साउथ ईस्ट को भी देखो, साउथ को भी देखो। तो साउथ तो मेरा पूरा ओपन है, और साउथ ईस्ट में मेरा बेडरूम में। ऐसा नहीं है, फिर ये घुटनों की प्रॉब्लम आई है ना,
तो बेड को थोड़ा सा इधर ऑपोजिट कर लो, नॉर्थ की तरफ कर लो। नहीं कर सकते हैं सर, सब फिक्स है। तो मैडम प्रॉब्लम तो फिर यही आ गया ना, झेल तो रही हो ना प्रॉब्लम, और तो कोई झेल नहीं रहा। उसको कट कैसे कर सकते हैं? कट कैसे होगा मैडम, वो तो फिर एक ना समझो वाली बात होगी, उसको चेंज ही करना पड़ेगा, उसकी दिशा चेंज कर दो। अगर आपका बेडरूम साउथ की तरफ लगा हुआ है ना, साउथ में आप सर रखते हो, तो उसको नॉर्थ में ले जाओ और अलग से कर दो, ईस्ट में ले जाओ, वेस्ट में ले जाओ, वहाँ से उठा दो। जहाँ पर जो देवते आ रहे हैं ना उनको उठा दो, वो ठीक हो जाएगा। तभी तो बोलते हैं ना पुरानी चीज़ें बढ़िया हैं, फिक्स चीज़ नहीं लेनी चाहिए कुछ भी। सब पर क्या करें ना, फर्नीचर तो सब फिक्स में ही बनवा देते हैं पहले, तो ऐसा है। तो और मैडम आपको पता है कितनी प्रॉब्लम। मैडम प्रॉब्लम भी तो पर वही झेल रहे हैं, और तो कोई नहीं झेल रहा ना। जब आप धीरे धीरे ये चीज़ें सीखते जाओगे आपको पता लग जाएंगी। मैंने ये चीज़ें लोगों के घर जाकर आम देखता हूँ। मेरे पास तो चीज़ें प्रॉब्लम लोगों के पास काफ़ी आती रहती हैं, मैं देखता रहता हूँ। सर मेरा साउथ ईस्ट में बेडरूम है, इसलिए मैंने मेरे बेटे को भी नहीं दिया, मैंने उसको साउथ वेस्ट का बनता बेडरूम। बढ़िया है, साउथ वेस्ट में जितना मर्जी बेडरूम रखो, बाहर रखो, वो बढ़िया है। क्योंकि मेरे को पता है इसमें प्रॉब्लम होती है। अभी हम तो उम्र हो गई तो हम झेल लेंगे, वो नया शादी करेगा। मैडम अभी भी कुछ नहीं, आप रूम चेंज कर लो, उसको चेंज कर दो, बेड को चेंज कर दो। नहीं होता है सर, वही तो है। आपको मैंने अपना नक्शा भी भेजा था, आप देखे ही नहीं। जब कोर्स ही सिखा दिया, नक्शा देखने का क्या फायदा। पहले नक्शा तो देखो सर, कोर्स तो सीखते रहेंगे, फिर हम दूसरों को सिखाएंगे। चलो, और किसी का क्वेश्चन है तो बोलिए। सर साउथ ईस्ट में सिंगल तो सो सकता है, कोई बच्चा है या कोई पर्सन है तो? मैंने सोने को तो किसी को भी नहीं रोका। नहीं, आपने जैसे बोला ना कि मिसकैरेज मैडम अगर सिंगल बच्चे का क्या मिसकैरेज होता है? हाँ, तो अभी बोल रही हूँ कि वो तो कपल के लिए आपने बोला ना, तो सिंगल सो सकते हैं ना। तो चलो ठीक है, मैंने सिंगल सो जाओ। सर मुझे कुछ पूछना था। बोलिए। जैसे अभी आपने बताया मैडम को कि साउथ वेस्ट में बच्चे को दे दिया तो अच्छी बात है, तो वहाँ पे एक चीज़ हमने पहले ये सीखी है कि अगर साउथ वेस्ट में बेडरूम है तो वहाँ पे सेटिस्फेक्शन लेवल काफ़ी हो जाता है कि बस हो गया, इच्छा ख़त्म हो जाती है। तो सर उनके पास ऑप्शन नहीं है तो क्या करेंगे? अच्छा, ठीक है सर। दूसरा ये पूछना था कि बेड इन साउथ ईस्ट आपने बताया कि हेवी हो जाएगा तो मिसकैरेज के चांसेस होते हैं, लेकिन हम नो सर, हैवी बोलने का मैंने बेडरूम के लिए बोला है। हैवी, हाँ, अगर मियाँ बीवी नए मैरिज है, सेक्स करते हैं तब होता है मिसकैरेज, अदरवाइज नहीं होता। अगर कुंवारा बच्चा है या कुंवारी लड़की है, वो लव मैरिज कर लेगी। सर पर हम ये भी तो कहते हैं कि अगर किसी को बच्चे का प्रॉब्लम हो रही है, बच्चा नहीं हो रहा है, तो कुछ समय के लिए आप वहाँ पे बेड लगा के आप सर वही तो बोल रहा हूँ ना मैं, वहाँ पर अग्नि ज़्यादा होती है। अगर बच्चा कंसीविंग हो गया है और उसके बाद उसको बेडरूम चेंज करना पड़ेगा, तो वहाँ से बेड भी हटा देना चाहिए सर। बेड तो हटाओ ना हटाओ वो तो बाद की बात है। नहीं, मेरा कहने का मतलब सर बेड के वजह से वो मिसकैरेज नहीं हो जाएगा फिर से ऐसे कुछ? सर बेड से उससे कुछ लेना देना है सर, कपल को उठाना है। सर जी लेट सर्च भी प्लीज़, सर को बोलने दीजिए प्लीज़। सर सिर्फ कपल को उठाना है आपने, बस। अच्छा, हाँ, ओके सर। हाँ, और कुछ बेड को नहीं उठाना, बेड तो वहाँ पर पड़े रहने दीजिए, कुछ नहीं है। अगर ओवर एज हो चुके हैं, उस बेडरूम में सो गए हैं, वो सुबह काम अपना जल्दी करेंगे, उठेंगे। और किसी का क्वेश्चन है तो बोलिए। और किसी का कोई क्वेश्चन है तो बोलिए। हाँ जी शेखर सर। हाँ सर, साउथ ईस्ट में फिर किसे सोना चाहिए? सर वो मेरी बेडरूम वाली वीडियो बनी हुई है, आप मेरे को व्हाट्सएप भेज दो, मैं भेज दूंगा। बेडरूम वाली वीडियो मैंने बना रखी है, आपको व्हाट्सएप कर दूंगा, वो देख लेना आप।
ओके सर, थैंक यू सर। आज का जो विषय होता है मेरा सिर्फ ग्रुप में ही भेज देना, हम भी देख लेंगे। आप मेरे को व्हाट्सएप कर दो मैडम। ग्रुप एक नहीं है, ग्रुप 22-23 है मेरे पास। तो मेरे को क्या पता आप किस कौन से ग्रुप में, शेखर सर कौन से में, गर्ग सर कौन से में, मेरे को ऐसा नहीं पता लगता। ठीक है सर। हाँ, वहाँ मेरे को व्हाट्सएप कर दो, मैं पर्सनली भेज दूँगा। नहीं तो कुछ नहीं करना, विवान वास्तु पाठशाला में जाएं, वो सारी वीडियो बनी हुई है मेरी, जो पिछली है वो सारी बनी हुई है, वहाँ पर देख लो। बेडरूम वाली कौन सी है, टॉयलेट वाली कौन सी है, वो आज ही देख लो। आज सुबह वाली वीडियो किन ने देखी? आज की जो सुबह वीडियो मैंने भेजी थी नवग्रह वाली, कि कौन सा बिजनेस, हाँ कौन सा बिजनेस उसे करना चाहिए। आप कुंडली में कैसे ढूंढोगे वो कौन सा बिजनेस हमें करना चाहिए? सेकंड हाउस से। सेकंड हाउस में जो राशि होगी आप वो बिजनेस करोगे तो लाइफ में सक्सेस रहोगे। सेकंड हाउस का? हाँ सर मेरे तो केतु है, तो क्या ये ऑकल वर्ल्ड अच्छा है ना? मैडम राशि कौन सी आती है, क्या मैडम कर रहे राशि मेष है। हाँ तो आपका लगन कौन सा है? मीन लगन है। कर तो फिर 5 नंबर राशि सूर्य की आई। हाँ तो सूर्य के लिए ये राशि, सूर्य की- हाँ तो बढ़िया है, फिर आप सूर्य का काम तो कर ही रहे हो। थैंक यू तो जैसे मेरा सेकंड हाउस में है सर, तो इसके लिए क्या करूं? कुछ नहीं करना, मेरे को 500 रुपये फीस देनी, सारा काम मैं कर लूँगा। सर बिजनेस के लिए जो पूछ रहे हैं सर, कौन सा बिजनेस करना चाहिए? तो आपके आज वीडियो देखी है मैंने, वो बोला तो है, वीडियो देखो आप। मैं बनाता किस लिए हूँ? सर देखते हैं, आज वाली नहीं देखे। फिर आज देख लो ना। 2 नंबर राशि की आप कौन सा लगन कौन सा है आपका? लगन है सर, ये सिंह लगन है सर। तो 6 नंबर राशि आ गई। हाँ सर। तो 6 नंबर राशि देख लो किसकी होती है, वो देख लो आज वीडियो बस। 6 नंबर राशि किसकी होती है? कन्या की। कन्या, हाँ तो कन्या को देख लो, वो बिजनेस करना स्टार्ट कर दो। कन्या में स्वामी सर का- ये भी तो बुध बताओ ग्रह। कि कौन सी राशि में कौन सा बिजनेस करना चाहिए? तो मैडम वीडियो तो देखो, आज वाली वीडियो में वही बताया। आज वाली वीडियो में वही तो बतलाया है। क्या क्या मैडम बातें कर रहे हो सभी? नहीं सर, देखते हैं सॉरी सर। देखेंगे, इसलिए नहीं समझ में आ रहा है। हाँ अभी समझाया तभी समझ में, अदरवाइज नहीं देखनी थी। सर प्लीज आप कंटिन्यू करिए, सर प्लीज आप कंटिन्यू कीजिए। क्या कंटिन्यू करूं मैडम, कर तो दिया, ख़त्म कर दी क्लास। घुटनों का दर्द बता दिया, गाल ब्लैडर बता दिया, और क्या बताऊं? आंखों की प्रॉब्लम बता दूं फिर आप सभी को। आंखों की प्रॉब्लम कहाँ से आती है? सर आज वाला भी वीडियो डाल दीजिए ना सर, मैं कहीं बाहर गई हुई थी, इसलिए मैं नहीं ज्वाइन कर पाई। वो कल डलेगा, आज वाला वीडियो कल आएगा। ठीक है। आप सभी के काम, सुनीता मैडम जो मैंने वो भी बताया, वो भी काम की बात बताई है मैंने आपको। आप बोला आगे बढ़िए आगे बढ़िए। किसी को आपको किसी ने बताया जो 2 नंबर राशि में होता है आप उसका काम करो? किसी ने बताया आपको कभी? तो फिर आपका लगन कौन सा है? ला, क्या बात है, आप 5 चक्कर ठीक कर ले फिर। खुला लगन। हाँ तो 8 नंबर राशि किसकी हुई? वृश्चिक। हाँ किसकी हुई? मंगल। वृश्चिक। हाँ तो वीडियो देखो फिर आज, ठीक है। अब काम की बात आ गई आपके। आपको चश्मे क्यों लगते हैं? आंखों की प्रॉब्लम कहाँ से आती है? बताइए। आंखों की प्रॉब्लम हमें कहाँ से आती है? अभी एक टिप्स मैंने उसे में लिखा नहीं, मैं ईस्ट से। हाँ सूर्य देता है ना हमें। आप जिनकी ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में किचन होगी ना, उनको आंखों की प्रॉब्लम ज़्यादा आएंगी। अब प्लीज़ आप मेरे को ना सुजेस्ट भी किया करो कि मैं कौन सी वीडियो बनाऊं। मैं तो अपने माइंड से बनाता जा रहा हूं। तो मैं मैंने पिछली वीडियो में मैंने यही बोला था, कमेंट में लिख दिया करो। बच्चों की पढ़ाई का बनाइए और फॉरेन जाने का बनाइए। फॉरेन जाने वाली बनी होता है। बच्चों की पढ़ाई का, बच्चों की ग्रोथ का बनाइए सर। बच्चों की स्पेशलाइजेशन के लिए इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाइए सर। व्हाट्सएप कर देना कमेंट में लिखकर वीडियो में मेरी, तो मैं बना लूँगा, ठीक है ना? ठीक है सर। हाँ
जैसे सर बैक बच्चे पेन को का भी जैसे बता दीजिए। क्या सर? बैक पेन वगैरह का भी बैक पेन का भी बता दीजिए। बैक पेन का आप ब्रह्म स्थान को देखो क्या पड़ा है बीच में। गौरव सर म्यूट कर लो, क्वेश्चन है तो बोल दीजिए। हाँ सर, क्वेश्चन था सर, क्या घर के मिडिल में येलो कलर करा सकते हैं, लेमन येलो? घर के मिड में हाँ सर। ऑफ वाइट करवा लो। ऑफ वाइट सर, मैक्सिमम तो ऑफ वाइट करा ही रहे हैं, क्या बीच में लेमन एक्स्ट्रा बचा हुआ है, ज़्यादा बन गया है, तो क्या लेमन करा सकते हो सर? अगर आपके पास ब्लू कलर ज़्यादा बचा हो तो साउथ ईस्ट में करवा सकते हो आप। कौन सा कलर सर? साउथ ईस्ट, अगर आपके पास ब्लू कलर ज़्यादा पड़ा है। हाँ सर, वो मैंने ब्लू कलर लगवाया है सर। किधर करवा दिया? ये सर। कौन से जोन में करवाया आपने? सर ये मैंने नॉर्थ में लगवाया है ब्लू कलर। तो कलर करने से पहले एक बार सलाह लेनी चाहिए थी आप। अच्छा सर। सर अभी बता दीजिए सर, मेरा इस समय कलर का ही काम चल रहा है, इसीलिए सर। सर आपने मेरे को बोला भी येलो कलर बढ़ गया है, तो फिर क्या सलाह लेनी है? फिर सलाह क्या लेनी है? साउथ वेस्ट में लगा लो, उसमें थोड़ा सा वाइट कर लो, ऑफ वाइट करा लो, उसमें कलर वाइट ही और डल जाएगा, और क्या होगा। ठीक है सर। हाँ, अब करवा ही रहे हो तो ऑफ वाइट। ग्रीन कराया है सर ये। अच्छा, एक रूम के आपने सभी चार कलर करवा दिए? हाँ सर, अभी मतलब सर ये हमारा मतलब जो है मिडिल एरिया है कमरों के बाहर का, तो उसमें एक वॉल पर हमने ये स्काई ब्लू कराए हैं, एक पर ये पूरे में केवल इतनी सी दीवार आ रही है, तो इसमें केवल हमने ग्रीन कराया है। सर क्या अपने घर का बना रहे हो? जादू तो नहीं बना रहे? कहाँ से सीखा आपने? नहीं सर, आप अच्छा, मेरी वीडियो से देखकर सीखा है? नहीं आपके से नहीं सर। सर एक्चुअल में यहाँ पर ये किचन का। संदीप सर देख रहे हो आप? संदीप सर जी सर, देख रहा हूँ सर। कैसे? इनको वही ना, कौन सा कि जोन कम है कौन सा ज़्यादा, उस हिसाब से बैलेंस करने के लिए हम कलर करते हैं, अदरवाइज तो पंगा लेने की जरूरत ही नहीं। और एक रूम में अलग अलग दीवार करके बिल्कुल करवा। सर ये ओपन एरिया में ही हमने किचन ली थी, इसमें बस केवल कलर कराया, बाकी सब हम क्रीम कलर ही करवा रहे हैं। चलो कोई नहीं, करा दो फिर। जब हो गया है तो परमात्मा का नाम लो, करवा दो। जब प्रॉब्लम आएगी बैठे हम, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप करवाइए। साउथ वेस्ट में करवा लो येलो कलर, अगर करवाना है तो। सर साउथ वेस्ट में तो येलो ही कराया है। अभी आपने बोला मैंने ऑफ वाइट करवाया है। नहीं सर, ऑफ वाइट तो बाकी पूरे कमरों में तो ऑफ वाइट ही करवाया है, और बस ये ओपन एरिया था, बस यहाँ पर हमने थोड़ा सा कलर का डिफरेंस दिया है सर बस। चलो फिर ठीक है, परमात्मा का नाम लेकर करवा दो, फिर जो होगा बाद में देखेंगे। मैं डराता नहीं आपको, बढ़िया है जो कर लिया, बढ़िया है। डरना नहीं, बस मैं वहम से निकालता हूँ, डालता नहीं। जो कर लिया बस बढ़िया है। अगर येलो कलर पड़ा है, जो अब जहाँ पर अच्छा लगता है करवा लो। अगर फिर भी पड़ा है, साउथ वेस्ट में करा दो, साउथ वेस्ट में करवा दो। अगर आपको बीपी की प्रॉब्लम है तो आप वेस्ट में भी करा सकते हो। जी हाँ ठीक है। तो सर मिडिल घर का जो मिडिल एरिया आ रहा है, जो ब्रह्म जोन वगैरह कहलाता है, तो वहाँ पर येलो कलर ले सकते हो सर? क्या बतलाएं बस अभी आपको सर? सर बाकी सब जगह तो सर क्रीम कलर ही लिया है। इसको भी क्रीम करवा दो तो बढ़िया है। इसको भी क्रीम करा ली, ठीक है सर। येलो मत करवाओ, पड़ा है तो ये मत सोचो कलर कोई 2000 का पड़ा होगा, इससे ज़्यादा तो होगा नहीं कलर। सही बात है। नहीं सर, बिल्कुल सर। 2000 के पीछे अपना नुकसान मत कराओ, ऑफ वाइट करवा दो। थोड़ा सा वाइट पेंट 500-700 का लेकर डाल दो, सही हो जाएगा। हाँ ठीक है सर। ओके। पूरे घर में क्रीम कलर अच्छा रहता है कि व्हाइट करवाना है? क्रीम करा दो, वाइट करा दो, दोनों सेम है, कोई इशू, दोनों रंग कलर शुक्र के ही है। सर ब्रह्म स्थान का तत्व कौन सा होगा? ब्रह्म स्थान का तत्व सर यहाँ से तो ऊर्जा निकलती है, पृथ्वी से। अर्थ एलिमेंट, अर्थ। आकाश।
आकाश कसबे। इनकी प्रॉब्लम सर किस वजह से होती है सर? क्या स्किन की प्रॉब्लम सर, जैसे फेस में पिगमेंटेशन, मेलास्मा वगैरह का जो प्रॉब्लम होता है, ये कौन से ग्रह की वजह से? बुध ग्रह वजह से। वीडियो मेरी बनी हुई है, आप देखते क्यों नहीं? मेडिकल एस्ट्रोलॉजी पर मैंने वीडियो बना रखी हैं। मेडिकल एस्ट्रोलॉजी वाले जितना टाइम आप मेरे को बातें करो तो वीडियो मैंने सारी बनाई हुई है कि बुध ग्रह हमें कौन सी बीमारी देता है, शनि ग्रह हमें कौन सी बीमारी देता है, वो मैंने सारी लिखी हुई हैं। आप ठीक कैसे होगी वो भी मैंने सारी बतलाई हुई है। जिसको जो लिंक चाहिए मेरे को व्हाट्सएप करो, मैं आपको मेरे ग्रुप में बनी हुई हैं विवान वास्तु पाठशाला पर, देखो सारी वीडियोस मैंने बनाई हुई हैं। मेरी वीडियो को ध्यान से एक एक दो दो बार करके देखो तो समझ आ जाएगा आपको। हाँ जी सर। लेफ्ट नी पेन बहुत है, क्या करें? अभी मैंने क्या बतलाया? दोनों दोनों लेडीज के लिए दोनों साउथ ईस्ट में ही है क्या? दोनों साउथ, उधर नॉर्थ वेस्ट में भी देखो ना क्या है आपके, सॉरी नॉर्थ वेस्ट में भी देखो ना। हाँ जी। और किसी का कोई क्वेश्चन है तो बोलिए। चलो फिर आज की क्लास का टॉपिक हम यहीं पर बंद करते हैं, क्लास काफ़ी लंबी चली गई। चलो आज की क्लास के लिए भाई यहीं पर, और आगे ट्यूसडे, थैंक यू, आगे ट्यूसडे रात को मिलते हैं। और कमेंट में आप मेरे को वीडियो बोल देना भी कौन सी मैं वीडियो बनाऊं, वो लग जाएगा, ठीक है? ओके थैंक यू सर। ओके। थैंक यू सर।